Hello children, how are you all? I am Manisha Jain and today we are going to learn about conjunctions. I think all of you know it's a part of speech. Conjunction is a word which is used to join words or sentence together. Do word ya do sentences ko ek sa join karta hai jo word, that word is called conjunction. For example, work hard or you will fail. ओके हेयर और इज अ कंजंक्शन. अगर आप वर्क हार्ड नहीं करोगे तो आप फेल हो जाओगे. ओके सो देयर टू अदर टू डिफरेंट सेंटेंसेस, वर्क हार्ड यू विल फेल. नाउ यू हैव जॉइंड द टू सेंटेंसेस विद द वर्ड और. लाइक फाइव एंड फाइव मेक टेंस एंड इज अ कंजंक्शन ओवर हेयर. राम एंड आई वेंट फॉर अ वॉक. सपोज आई एम सेइंग राम वेंट फॉर अ वॉक, आई वेंट फॉर अ वॉक. नाउ आई एम कंबाइनिंग द टू सेंटेंसेस एंड आई विल राइट Ram and I went for a walk. So in these sentences, you see or and are, or and are conjunction as they have been used to join the words and sentences. Now we will read about some more conjunctions like where and wherever. Conjunctions like where and wherever. They are used when we are saying about a place. They are used for place. For example, where are you going? Here, where are you going? Where is a conjunction. I shall come wherever you like. आप जहाँ बुलाओगे वहाँ मैं आ जाऊँगी. So I will come wherever you like. So I will come wherever you like. Here, wherever is joining the two sentences. Next is when, while, after, before, till, until. Since, as, all these are conjunctions, they are used for time. For example, he meet with an accident when he was going to office. Kab uska accident hua? Jab wo office ja raha tha. So it's used for time. When is used for time. Make hay while the sun shines. Make hay while the sun shines. So here while is a conjunction. The teacher came after the bell had gone. जब कब टीचर आई थी? जब बेल बज गई थी उसके बाद आई थी. आफ्टर. सो आफ्टर इज अ कंजंक्शन हियर. कम टू स्कूल बिफोर द लास्ट बेल. स्टैंड हियर टिल योर मदर कम्स. आपको कब तक खड़े रहना है? जब तक आपकी मदर नहीं आ जाए. स्टैंड हियर टिल योर मदर. तो टिल इज अ कंजंक्शन. द चाइल्ड विल स्टे इन द क्रेच अंटिल इट मदर्स कम. जब तक उसकी मदर नहीं आएगी तब तक उसको रहना है. सो हेयर इज अंटिल. सो यू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन टिल एंड अंटिल. टिल इज स्टैंड हेयर टिल. जब तक आपकी जब आपकी मदर आ जाए तो आप जा सकते हो. अंटिल यानी जब तक नहीं आती है तब तक आपको यहाँ रहना. ही हैज बीन वर्किंग हेयर सिंस 1988. कब से काम कर रहा है? 1988 से वो यहाँ काम कर रहा है. सिंस इज अ कंजंक्शन हेयर. माई मेड सिंग एज शी स्वीप्स द फ्लोर. जब वो फ्लोर स्वीप करती है उस समय वो गाना गाती है. So my maid sing as she sweeps the floor. So as is the conjunction over here. Now next is and, as well as, also, beside. These are the conjunction which are used in addition for the purpose of addition. Suppose Priya and Sapna are friends. So Priya and Sapna or. Use होता है जब हम or का word use करते हैं. Priya or Sapna friends हैं. As well as other girls dance well. Priya dance well and other girls also dance well. So Priya as well as, यानी Priya भी और उसके साथ दूसरी लड़कियां भी अच्छा dance करती हैं. So here also the conjunction is as well as. He worked hard. He also helped his mother. वो work अपना work करता है और अपनी mother की भी help करता है. So also help his mother is also is a conjunction over here. I don't like malls beside they are expensive. मैं मॉल किस लिए लाइक नहीं करता? बिसाइड दे आर एक्सपेंसिव. उसको पसंद नहीं है ऊपर से वो एक्सपेंसिव भी है. सो सी डोंट लाइक मॉल्स. नाउ नेक्स्ट टाइप ऑफ कंजंक्शन इज बट, येट, वाइल. दे आर यूज फॉर कॉन्ट्रास्ट. जो टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीनिंग्स को ज्वाइन करता है. अपोजिट मीनिंग्स में कंबाइंड अपोजिट मीनिंग के जो सेंटेंसेस होते हैं उसको कंबाइन करता है. जैसे ही इज पुअर बट ऑनेस्ट. पुअर है
बट ऑनेस्ट भी है, यानी दो अपोजिट है, एक नेगेटिव फैक्ट दे रहा है, एक पॉजिटिव फैक्ट दे रहा है। नेगेटिव फैक्ट जैसे इस हुआ तो ये नेगेटिव हो गया थोड़ा, पॉजिटिव हो गया ऑनेस्ट, तो इन दोनों फैक्ट को ज्वाइन कर रहा है, सो दिस इज अ कॉन्ट्रास्ट। सो इन हियर द कंजंक्शन इज बट। नेक्स्ट इज माई ग्रैंड मा इज 80 ईयर्स ओल्ड येट शी वॉक स्ट्रेट। वो 80 ईयर्स की हैं, इतनी एजेड हैं, बट फिर भी वो सीधे चलती हैं, तो येट येट इज अ कंजंक्शन। सो हेयर यू कैन सी द कंट्रास्ट। आई टेक मिल्क वाइल माई ब्रदर प्रेफर टी। मैं मिल्क पीता हूँ और मेरा ब्रदर टी पीता है, वो प्रेफर टी करता है। सो देयर यू कैन सी द कंट्रास्ट बिटवीन द टू ब्रदर्स। सो दीज आर द कंजंक्शन विच इज यूज फॉर कंट्रास्टिंग, लाइक बट, येट एंड वाइल। नेक्स्ट टाइप इज दैट, देयर फोर, सो दैट। दीज आर यूज वेन वी आर शोइंग सम पर्पज। सो वी ईट दैट वी मे लीव। हम क्यों खाते हैं? ताकि हम जिंदा रह सकें। सो वी ईट सो दैट, सो दैट ऑल्सो वी कैन यूज, सो दैट वी कैन वी मे लीव। द कंटेनर वॉज लाइट देयर फोर आई कुड कैरी इट इजीली। वो लाइट था इसलिए मैं उसको इजीली कैरी कर पाया। सो देयर इज अ पर्पज, आप क्यों कैरी कर पाए? क्योंकि अब वो लाइट था। आई कुड टुक अ टैक्सी सो दैट आई वुड नॉट बी लेट। मैंने टैक्सी क्यों ली? ताकि मैं लेट नहीं हो जाऊँ। सो देयर इज अ पर्पज फॉर डूइंग द फर्स्ट, जो फर्स्ट पार्ट ऑफ द सेंटेंस है वो आपको बता रहा है कि वो क्यों हो रहा है, और सेकेंड पार्ट रीजन बता रहा है कि वो किस लिए कर रहे हैं। ओके, सो दीज टू पार्ट आर ज्वाइन बाई द वर्ड्स दैट दैट देयर फोर सो दैट विच आर कंजंक्शंस। Now there are some conjunctions like which are used for comparison when we are comparing two things like as, then, like he is as tall as Khali. So here as and as, बीच में जो tall है वो नहीं है, बाकी as और as जो tall के दोनों side है, they are conjunction. He is as tall as Khali. The cucumber, he is as cool as cucumber. So as cool as is a comparison, used for comparison. The conjunction is used for comparison. This dress is more costly than that. हम दो ड्रेस के बीच में कंपेरिजन कर रहे हैं कि दिस ड्रेस इज कॉस्टली देन दैट वन। सो देन इज ऑल्सो अ कंजंक्शन। नेक्स्ट टाइप इज बिकॉज एज सो एंड देयरफॉर। बिकॉज एज सो एंड देयरफॉर, दिस इज यूज वेन वी आर टेलिंग द कॉज वाई दिस हैपन एंड द रिजल्ट of that. She danced well because she rehearsed many times. वो क्यों डांस कर पाई? क्योंकि वो रिहर्स अच्छा करती थी। तो वी आर टेलिंग द कॉज कि वो डांस अच्छा कर पाई। क्यों कर पाई? रिजल्ट क्या हुआ उसका? क्योंकि she rehearsed many times. I am not coming as I have to complete my work. मैं नहीं आ सका क्योंकि मुझे कंप्लीट करना था वर्क। They went were on time so they caught the train. It was raining, therefore the match was postponed. Okay, next is if and unless. If and unless is used when we are showing the conditions. Like you will be successful if you work hard. अगर आप success तभी होंगे जब आप work hard करेंगे. Okay, so if here यहाँ पे क्या होता है? अगर आपको success चाहिए तो आपको work hard करना होगा. So here we are giving you the condition. Unless you tell the truth, the principal will not leave you. Principal तब तक नहीं छोड़ेंगे जब तक आप सच नहीं बोलोगे। So these are the condition. Principal आपको छोड़ देंगे अगर आप सच बोलोगे, नहीं बोलोगे तो नहीं छोड़ेंगे। So these are the condition. Okay. And the last type is although or though. This is used for concession. Like although he was late, he stopped to late हो रहा था, फिर भी वो stop किया poor को help करने के, blind man को help करने के लिए। So here although is a conjunction. Shruti stood first, though nobody expected it. वो first आ गई but कोई expect नहीं कर रहा था, फिर भी वो first आ गई। So these are the concessions. Okay. So these are the different types of conjunctions that we have read now. There are many more types of conjunctions which we'll be reading in the next maybe afterwards. So for time being, learn this, see these conjunctions very carefully. And go through your lessons, do the exercise, and also see the videos. Thank you so much.